क्या तुम जानते हो तुम्हारे कमरे की छत पर लटका वो छोटा सा बॉक्स रेडिएशन से चलता है। हाँ, वही स्मोक डिटेक्टर जो बीप करता है। उसके अंदर होता है एक छोटा मेटल चेम्बर जिसमें छिपा है सीजियम 241, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट। ये एलिमेंट हवा के एटम्स को टकराकर एक करंट बनाता है जिससे डिटेक्टर शांत रहता है। लेकिन जैसे ही जरा सा भी धुआं अंदर पहुंचता है वो करंट टूट जाता है और अचानक अलार्म चीख उठता है। मतलब वो छोटी सी मशीन जो तुम्हें आग से बचाती है असल में तुम्हारी सुरक्षा के लिए रेडिएशन का इस्तेमाल करती है।